अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अब्दुल बासित और आप देख रहे हैं मेरा चैनल आई-टेक मास्टर। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप सैमसंग गैलेक्सी के ऊपर गैलेक्सी में कैसे रिंगटोन लगा सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, नहीं लगा सकते हैं कैसे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको कहना चाहता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल के आइकन को दबा दीजिए। ये मेरी पहली वीडियो है, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने शिफ्ट करना ऊपर से सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में चले जाने के बाद आपको यहाँ साउंड एंड वाइब्रेशन दिख रहा होगा, इस पर आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको रिंगटोन दिख रहे होंगे। यहाँ पे आपको बहुत सारे रिंगटोन दिख रहे होंगे, लेकिन आप बोल रहे होंगे कि हमें अपनी कैसे रिंगटोन लगाने हैं, मतलब आपको जैसे गाने के रिंगटोन लगाने कैसे। तो आपको यहाँ नीचे दिख रहा होगा ऐड फ्रॉम डिवाइस स्टोरेज, इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ साउंड पिकर पे भेज देगा। आपको यहाँ जो गाने खड़े होंगे उस पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे आईफोन रिंगटोन के लगा देता हूँ, ये देख सकते हैं आप। तो दोस्तों मैं इस रिंगटोन को लगा रहा हूँ अभी। इस लगाने के लिए आपको डन पे क्लिक करना है। डन पे क्लिक करते ही आपको रिंगटोन लग जाएगी। रिंगटोन लगते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ आईफोन रिंगटोन ट्रैप रिमिक्स। ये मैंने रिंगटोन लगाया, आप सुन सकते हैं। अगर आपको आईफोन की चाहिए तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, वहाँ से ये रिंगटोन आप हासिल कर सकते हैं। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।